दिस वीडियो स्पॉन्सर्ड बाय एल्टियम डिजाइनर। एल्टियम डिजाइनर वर्ल्ड का सबसे ज्यादा यूज होने वाला मोस्ट ट्रस्टेड पीसीबी डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर है। इसके इजी एंड पावरफुल इंटरफेस के जरिए आप किसी भी टाइप की पीसीबी को बहुत ही आसानी से डिजाइन कर सकते हैं। इनके 35 सालों के इनोवेशन और डेवलपमेंट के बाद आज इनका सॉफ्टवेयर वर्ल्ड का मोस्ट ट्रस्टेड पीसीबी डिजाइनिंग सिस्टम बन चुका है। इससे आप पीसीबी की छोटी से छोटी डिटेल भी बहुत आसानी से एनालाइज कर सकते हैं और आप एल्टियम 365 की मदद से अपनी किसी भी डिजाइन को क्लाउड पे सेव कर सकते हैं और कभी भी किसी भी जगह से अपनी डिजाइन को एक्सेस कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप किसी भी जगह से रियल टाइम में अपनी टीम के साथ कोलैबोरेट करके एक ही प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे बहुत सारे फीचर्स एल्टियम डिजाइनर में हैं जो आपकी पीसीबी डेवलपमेंट के प्रोसेस को बहुत ज्यादा इजी बना देते हैं। अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से साइन अप करते हैं तो आपको मिलेगा 25% फ्लैट डिस्काउंट ऑन योर लाइसेंस परचेस। तो आज ही ट्राई करिए एल्टियम डिजाइनर, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन।